हिचकी के लिए पहला प्रयोग है गुड़ और सोंठ को पानी में मिलाकर उसकी कुछ बूंदें नाक में डालते रहने से एवं हरड़ के 1 से 3 ग्राम चूर्ण को फाँकने अथवा सोंठ और गुड़ की गोली 2 to 2 ग्राम गुड़ और सोंठ में आवश्यकतानुसार पानी मिलाकर बनाई को चूसने से तथा मरीज को बिना तकिए के सीधा सुलाकर उसकी नाभि से 3 अंगों पर अपने अंगूठे से 10 सेकंड तक दबाने से हिचकी में राहत होती है। दूसरा प्रयोग है शहद में मोर के पंख की भस्म मिलाकर चाटने से हिचकी बंद होती है। तीसरा प्रयोग है हिचकी बंद न हो रही हो तो पुदीने के पत्ते या नींबू चूसें।